सब कैसे हो? ये देखो हमारे पास कितना सारा ट्रक है, ट्रैक्टर है। आज फिर हम नए नए खिलौने के साथ आए हैं। ऐसे नए नए खिलौने देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। मेरे आने वाले वीडियो जरूर देखो। ये देखो ट्रैक्टर है, कितना सारा हमारे पास ट्रैक्टर है। ग्रीन है, रेड है, ब्लू है, व्हाइट है। ये देखो कितना प्यारा लग रहा है। देखो कैसे साइड से खड़ा है, कितना सारा है। उधर देखो वहाँ पर ट्रक है। ये देखो धीरे धीरे धक्का देने लगा छोटा वाला ट्रैक्टर को। ये देखो कितना सारा है, बहुत अच्छा लग रहा है। धक्का देने लगा, धक्का नहीं देते हैं नहीं तो ट्राई टूट जाएगा। कितना देखो फिर से धक्का देने लगा। नो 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 नो, धक्का नहीं देते हैं नहीं तो खिलौना टूट जाएगा। ये देखो छोटा वाला बहुत धक्का देने लगा। ये देखो उधर टेम्पो भी इधर है। ये देखो छोटा वाला ट्रैक्टर है, इसको साइड करेंगे। ये बहुत बड़ा ट्रैक्टर है, इसको भी साइड करेंगे। ये देखो एक और ट्रैक्टर है, ये तो ग्रीन कलर का है, इसको साइड करेंगे। एक येलो कलर का है, इसको भी साइड करेंगे। एक रेड कलर का है, ये देखो उधर छुपा है। देखो धीरे धीरे ये भी आने लगा, इसको भी हम साइड करेंगे। देखो साइड हो गया। ये देखो एक और आ गया रेड कलर का, इसको भी साइड में करेंगे। उधर देखो कितना सारा छोटा छोटा जानवर है। ये देखो ये तो ट्रेन आ गया। ओ नो, ये कहाँ जाने लगा ट्रेन? ये देखो जंगल गाड़ी भी है। देखो एक और ट्रेन आ गया। छुक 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 करते करते देखो छुक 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 आ गया ट्रेन। हमारे पास बहुत सारा खिलौना है। ये देखो कितना प्यारा प्यारा ट्रेन है, कितना कलरफुल है। ये देखो रेड कलर का बड़ा वाला कार है। ये देखो कैसे धीरे धीरे जाने लगा। ये देखो ये मैन है, धीरे धीरे देखो इसको गाड़ी पर बैठाएंगे। ये देखो कितना मजे से बैठ गया। अब इसको हम सैर कराएंगे। धीरे धीरे देखो कितना मजा ले रहा है। ये देखो छोटा छोटा कार के पास आ गया। देखो ऊपर में जहाज भी है। ये देखो वाओ कितना बड़ा हेलीकॉप्टर है, जहाज है, कार है, जंगल गाड़ी है। ये तो गिर गया कार, इसको साइड में रखेंगे। ये देखो छोटा छोटा भी है, बहुत सारा गाड़ी हमारे पास। हमारे पास देखो बच्चों बहुत सारा है। देखो ये देखो जंगल, ये तो हैंड है। ये देखो इसको हैंड के सहारे हम खुदाई करेंगे मिट्टी को। देखो कैसे धीरे से मिट्टी उठाएंगे और ट्रक पर ला देंगे, डंपर पर ला देंगे। देखो मिट्टी को उठाएंगे और डंपर पर ला देंगे। ये देखो हमारे पास बहुत सारा डंपर भी है। ये देखो कैसे धीरे धीरे मिट्टी काट रहा है। देखो ये तो नहीं उठ रहा है, हैंड के सहारे उठाएंगे इसको। ये देखो ये तो उठने लगा। देखो गाड़ी भर गया। अब देखो कैसे इसको साइड में करेंगे। देखो भर गया है पूरा। अब इसको हम कहाँ लेकर जाएंगे? ये देखो धीरे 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 तो बाइक को धक्का देगा। ये देखो एक और आ गया, इसको भी धीरे धीरे कहाँ लेकर जाएंगे? साइड में लेकर जाएंगे। ये देखो हमारे पास बहुत सारा है खिलौना। हमारे बच्चों चैनल को सब्सक्राइब करो। ये देखो एक और आ गया डंपर। ये देखो ये तो जंगल गाड़ी है, इसमें शेर भी बैठा है। देखो इसको धीरे धीरे साइड में भी रखेंगे, इसको भी। ये देखो ये तो बड़ा वाला जंगल गाड़ी है, उसमें भी शेर है। ये देखो कैसे धीरे धीरे जाने लगा। ये देखो एक और आ गया। वाओ ये कितना अच्छा है। ये देखो ये तो गाड़ी है, इसमें भी मोटू है। ये देखो रेड कलर का है, कितना प्यारा है। इसको भी साइड में करेंगे। ये देखो एक और आ गया डंपर। वाओ कितना बड़ा वाला डंपर है। देखो इसको उठाएंगे ऐसे कर कर। देखो ये उठ गया। देखो ये बंद करने वाला है, इसको हम बंद भी कर देंगे। ये देखो बंद हो गया, बंद हो गया। देखो पीछे से भी इसका, अरे वाह इसमें से मिट्टी गिरेगा। ये देखो वाओ इसको भी साइड में करेंगे। कितना बड़ा हमारे पास। देखो उसमें ड्राइवर भी है, देखो छोटा छोटा। वाओ कितना प्यारा है ड्राइवर। ये देखो गाड़ी को चलाएगा ड्राइवर।
धीरे धीरे कहाँ लेकर जाएगा। ये देखो वाओ, उतना सारा बहुत सारा हमारे पास गाड़ी है, ट्रेन है, बस है, रोबोट कार है। ये देखो एक और नया डंपर आ गया। ये देखो येलो कलर का ट्रक, रेड कलर का ट्रक, बहुत सारा ट्रक है, कार है, बस है, डंपर है, हैंड भी है, हेलीकॉप्टर भी है, जंगल गाड़ी है।